डीआरडीओ सेप्टम 10 स्टोर असिस्टेंट में कई स्टूडेंट्स जो टाइपिंग को लेके क्वेश्चन पूछ रहे हैं, तो यहाँ पर मैं बता दूं कि अगर आप अपना टाइपिंग पूरा कंप्लीट कर लेते हो, मतलब पैसेज पूरा कंप्लीट कर लेते हो, तो उसके बाद अगर पैसेज रिपीट करना है जो कि लिखा हुआ है इंस्ट्रक्शंस में, तो आपको इंटर सिर्फ एक ही इंटर मारना है। इंटर एक मारने के बाद जहाँ से कर्सर आएगा वहाँ से आपको लिखना स्टार्ट कर देना है। ठीक है, ऐसा नहीं डबल इंटर मारना है या कुछ भी, क्योंकि बाकी की आपकी डिसेबल रहेंगी टैब वगैरह, सिर्फ सिंगल इंटर मार के आपको लिखना स्टार्ट कर देना है और आपको कुछ भी नहीं करना है। ध्यान में रखो, गलती बिल्कुल भी करने की जरूरत नहीं है, अदरवाइज मिस्टेक्स आपकी काउंट हो सकती हैं। बाकी कोई भी क्वेरी हो तो इंस्टाग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन में, पूछो जितना हो सके।